बाप रे भाई, बहुत हैवी है और बहुत बड़ा है यार ये पीसी, क्योंकि फर्स्ट टाइम लाइफ में मैंने ऐसा कोई सीपीयू मैंने ऑर्डर किया अपनी लाइफ में कि इतना बड़ा सीपीयू, सिर्फ सीपीयू इतना बड़ा है और इतना भारी है कि आई डोंट नो कि इसकी पैकेजिंग इतनी हैवी है या क्या है। सो गाइज, ये हमारा गेमिंग पीसी जो मैं बहुत टाइम से वेट कर रहा था, या बोल सकते हैं कि मेरा ये ड्रीम पीसी था, जो कि एक था मन में कि मुझे लेना था ये सीपीयू। तो फाइनली गाइज मैंने बाय कर लिया फ्रॉम बिटकार्ट। दोस्तों आई नो बिटकार्ट को वो तो जानते हैं, ये नहीं जानते तो कोई बात नहीं दोस्तों, प्रॉपर तरीके से बात करेंगे बिटकार्ट के बारे में। एंड गाइज ये हमारा गेमिंग रिग जो मैंने परचेज किया है फ्रॉम बिटकार्ट। एंड दोस्तों फर्स्ट थिंग ये है कि जो लोग सोच रहे होंगे कि प्रमोशनल वीडियो है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। इसका बिल लगा हुआ है ऊपर, तो ये मैंने परचेज किया है, प्रॉपर बिलिंग की इसकी मैंने, तो ऐसा कुछ नहीं कि मैं इसकी प्रमोशन कर रहा हूँ, ठीक है। सब कुछ जानेंगे अपनी वीडियो पे इसके बारे में। अगर दोस्तों को चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर इसको भी कमेंट्स है प्लीज डू कमेंट्स। फाइनली दोस्तों ये हमारा गेमिंग रिग, गेमिंग सिस्टम जो कि सीपीयू है। एंड दोस्तों इसका परचेज किया मैंने फ्रॉम बिटकार्ट, यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका लोगो है बिटकार्ट का। एंड इसको दोस्तों मैंने परचेज किया फ्रॉम ऑनलाइन। मैं वहाँ पे नहीं गया था, इनके स्टोर पे, इनकी कंपनी में नहीं गया था मैं, जो कि दिल्ली में इधर प्लेस में है। तो इसको मैंने परचेज किया फ्रॉम ऑनलाइन, क्योंकि दोस्तों फार्मर्स का प्रोडक्ट चल रहा है दिल्ली में, तो काफ़ी मुश्किल था मेरे लिए जाना, तो मैंने इसको परचेज किया ऑनलाइन, जो मेरे लिए काफ़ी मुश्किल था। इसकी मैंने काफ़ी वीडियोस चेक की है ऑनलाइन यूट्यूब पर कि क्या बिटकार्ट अच्छी है नहीं है, या एमडी कंप्यूटर्स अच्छे हैं नहीं है। तो दोस्तों आई डोंट नो कि इस पर ट्रस्ट कर लिया बिटकार्ट पे, और इसको मैंने परचेज किया फ्रॉम ऑनलाइन। दोस्तों इसकी वेबसाइट है कि bitcart.in, जहाँ पे काफ़ी इजी है इसको बिल्डअप करना। मतलब कि अगर आपको ऐड करने का कॉन्फ़िगरेशन आपकी मर्जी से, काफ़ी वहाँ पे कस्टम दिया गया आपको, और आपको कुछ भी ऐड करना है, लाइक रैम ऐड करनी है, मदरबोर्ड आपको अपनी मर्जी से ऐड करना है, लाइक हाई कॉन्फ़िगरेशन ऐड करना है, तो काफ़ी ईजी है वेबसाइट पर जाना। मैंने इसका लिंक ड्रॉप कर दिया, गो चेक आउट द लिंक bitcart.in, जो काफ़ी अच्छी वेबसाइट है। इसको मैंने प्रॉपर तरीके से अपनी मर्जी से कैसे कॉन्फ़िगरेशन की है, जो पार्ट्स है, जो रैम थी, जो भी इसका जो जनरेशन थी, सब कुछ ऐड किया तरीके से। और उसके बाद इसको मैंने वहाँ पे सबमिट किया, और इसको मैंने फिर इसको ऑर्डर कर दिया था मैंने। दोस्तों जिसको ऑर्डर किया मैंने, मेरे लिए काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि दोस्तों काफ़ी महंगा सीपीयू है, और एक सीपीयू ऑनलाइन ऑर्डर करना, वो भी बिटकार्ट से, आई डोंट नो कि कोई वेबसाइट कोई भी हो, काफ़ी मुश्किल होता है कि मैंने एक ऑनलाइन ऑर्डर किया है। तो गाइज इसके बाद हुआ क्या, मुझे बिटकार्ट ने काफ़ी अच्छा एक कस्टमर सेटिस्फेक्शन दिया। इन्होंने मुझे एक लाइव एक्सेस दिया, जहाँ पे मैंने प्रॉपर तरीके से चेक किया कि मेरा पीसी बिल्डअप होते हुए, जो काफ़ी आई थिंक, क्योंकि मैं बहुत दूर रहता हूँ यहाँ से, दिल्ली से, तो मैंने खुद लाइव चेक किए जब इन्होंने मेरा पीसी बिल्डअप किया था। तो एटलीस्ट 3 घंटे मैंने इसका प्रॉपर देखा, और मैंने इसकी स्क्रीन वीडियो बनाई है, मैंने प्रॉपर रिकॉर्डिंग की अपने मोबाइल से, जिसको मैंने लाइव चेक किया था। मैं आपको प्रॉपर दिखा रहा हूँ वीडियो पे, कैसे कैसे ये सिस्टम था, ये बिल्डअप हो रहा था, और काफ़ी मुझे देख के मज़ा आ गया। जो ये सिस्टम बिल्डअप हो रहा है मेरे आंखों सामने हो रहा है, तो ये काफ़ी ईजी था मेरे लिए, काफ़ी अच्छा था। चाहे कुछ भी करा, लेकिन देखने में लगा था कि हाँ कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ मैं लाइव देख सकता हूँ मेरा सिस्टम को बिल्डअप होते हुए। तो ये काफ़ी अच्छी, काफ़ी कूल था एक कस्टमर के लिए भी। तो मैं आपको प्रॉपर देखिए कैसे कैसे सिस्टम मेरा बिल्डअप हो रहा है। थोड़ा वीडियो लंबा होगा, लेकिन दोस्तों काफ़ी अच्छा आपको हेल्प करेगी। अगर आप चाहते हैं परचेज करना फ्रॉम बिटकार्ट से, तो आपको ये सब देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हैं परचेज करना एक अपना गेमिंग सिस्टम या कोई भी सीपीयू को बाय करना है, गेमिंग रिग बाय करना है, तो आपको इस सारे स्टेप्स आपको मिलेंगे। जब आप किसी बाय करेंगे तो आपको एक लाइव एक्सेस देंगे, आपको बोलेंगे एक एप्लीकेशन आपको ऐड करनी है अपने प्ले स्टोर से। देन आपको ये एक आपको यूज़र नेम देंगे, पासवर्ड देंगे आपके नाम से, देन आपको एक्सेस करना है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि आपका पीसी बिल्डअप होते हुए लाइव कैमरा उसमें, लाइव कैमरा में। तो गाइस जहाँ मैं आपको प्रॉपर दिखा रहा हूँ, आप ये दोस्तों जिसकी अनबॉक्सिंग होगी वो हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। लेकिन दोस्तों आज की वीडियो से इसके ऊपर है कि ये पीसी कैसे बिल्डअप हुआ, ठीक है। हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों इसका आएगा अनबॉक्सिंग का, हम चेक करेंगे इसको प्रॉपर तरीके से, इसको अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे जब पीसी बिल्डअप हो चुका है उसके बाद हमें देखने में कैसा लग रहा है। गाइस फर्स्ट थिंग ये है जिसकी पैकेजिंग है, क्योंकि ये पीसी बाहर से आया है, और आई नो अगर चीज़ कुछ भी मतलब चीज़ बाहर से आती है, डिलीवरी आती है, आई नो कैसे डिलीवरी होती है, लेकिन दोस्तों जो पैकेजिंग है इसकी बहुत सही पैकेजिंग की है। मतलब उसको उठाने में बहुत हैवी है। आई डोंट नो कि अंदर क्या इतना बड़ा, अंदर से इतना बड़ा है या नहीं है, लेकिन दोस्तों जो पैकेजिंग है ना वो बहुत अनबिलीवेबल, मजा आ देख के। A1 इसकी पैकेजिंग की गई है, जो काफ़ी अच्छी है। क्योंकि दोस्तों जो पैकेजिंग है ना, इसका इंश्योरेंस दिया गया है 500 रुपये, इसका इंश्योरेंस है 500 रुपये, जो कि वहाँ से जो सामान आ रहा है। तो दोस्तों आई नो इसकी जो पैकेजिंग को ओपन करने में कम से कम मुझे काफ़ी देर लग जाएगी, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका प्रॉपर चेक करेंगे कैसे कैसे पैकेजिंग इन्होंने फिट की है, कैसे इन्होंने इसको फुल रैप किया है, तो सब कुछ चेक करेंगे। आप बस अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। ऐसे कोई भी कमेंट्स प्लीज़ डू कमेंट्स।